बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस, ये है मेरा एक्सपोर्ट 2020 पे एपिसोड 4। तो चलो जी, वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, आप देख रहे हैं, ये हाथ से किया हुआ काम है। जो फिश दिखाई आपको, वो भी उसके ऊपर धागे का काम हुआ है, पूरा हाथ से है। और ये आप देख सकते हैं, अभी भी ये लोग काफ़ी किस्म की चीज़ें बना रहे हैं, जैसे फूल, एनिमल, ऐसी चीज़ें देखने को बहुत खूबसूरत हैं। और व्यूअर्स, प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो अब हम विज़िट करने लगे जी कोलंबिया में। तो आप जैसे इंटर होते हैं तो एक नेचुरल पन महसूस होता है, क्योंकि बहुत ही अच्छे अच्छे पौधे लगाए हैं जो देखने को बहुत प्यारे लगते हैं। The next one will be the Andes. After that, you will find the Colombian Massif and the Amazon, and the last one, the Great Caribbean. In there, you're gonna dance salsa, mapalé, and play drums. So please get ready. Hey guys, welcome to the Colombian Andes, a region with tremendous historical wealth. The element most important here is the earth, and you will discover Colombia where the Andes finish. The urban centers like Bogota, the capital, and Medellin are raised in this region. In this region is also the Zona Cafetera, where we produce most of the unique Colombian coffee. Here we have a short picture about the espresso made in Colombia. Colombia has almost 2,000 espressos of beer. In fact, we have the 20% of all espressos in the world. In this beautiful region, we can find also these balconies. These balconies are decorated with full colors and many flowers and many plants. It's typical of the Tokyo regions, right? Let's continue this way, guys. Something special about the development in Colombia. Something special here about the development of transportation, and also about the exportation of flowers. We are the second one in the world. The first one is Netherlands. Okay, you can just follow me this way and take a look about the cosmetics and the special one about the coffee. Okay. So now you're gonna get it in a box and you're gonna watch a video. The name of the video is Chiva Tour. Chiva is like a traditional car in Colombia. Okay. This is very nice. This is the story of the Western Colombian Andes, mountains of coffee and flowers. But if we talk about climates, we must talk about Medellin, the city of eternal spring where innovation and fashion bloom. And reggaeton, sheer joy, happiness, and the desire to have a good time also flourish in the city. This is Omar. Did you know Medellin? तो गाइस, ये कुछ व्यू हैं जो मुझे बहुत ही प्यारे लगे, बहुत ज़्यादा प्यारे लगे। असल में मैं अपनी दिल की बात बताऊं तो कोलंबिया मुझे जो है ना, कोलंबिया पवेलियन बहुत ही अच्छा लगा यार। उनके बहुत ही अच्छे व्यू थे, और उन्होंने जो भी बताया वो रियल में बहुत अच्छा लगा। देखते रहें वीडियो कैसी लगती है आपको। तो व्यूअर्स, ये है स्टोर। अगर आपको कुछ भी पसंद आ जाता है तो आप बाय कर सकते हैं। इसमें बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत आइटम है, बैग, बच्चों के खिलौने और घर में रखने के लिए। देखें, बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। तो इसी के साथ जी कोलंबिया से हुआ एग्जिट, अब चलते हैं जी नेक्स्ट। तो व्यूअर्स, अब हम आ गए जी बिलारूस। तो चलो जी, अंदर से भी विज़िट करते हैं। ये सबसे पहले अच्छा, तो इन्होंने अपने टेक्नोलॉजी के बारे में मुतारफ़ करवाया है।
ये ब्रेन है, ब्रेन पे मशीन के ज़रिए काम मतलब इलाज करेंगे, ये ऐसा कुछ है मेरे को देखने में ऐसा लग रहा है। तो ये है जी एक थ्री, इसका भी बहुत प्यारा है। आपको नीचे से जाके एक फुल अच्छा सा व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए कितना प्यारा व्यू है। तो व्यूअर्स अब हम आ गए जी चाइना में, तो देखें सबसे पहले प्रेसिडेंट ऑफ चाइना, इसके बाद बहुत ही प्यारा व्यू माउंटेन का, जैसे हमारे पाकिस्तान के माउंटेन हैं। मैं ऐसा नहीं कहता हूँ कि किसी और कंट्री में नहीं, लेकिन मैं पाकिस्तान में रहता हूँ इसलिए। और ये देखें जी टेक्नोलॉजी के बारे में, जो स्पेस में इनकी टेक्नोलॉजी पे जो काम चल रहे हैं इनके। ये है जी चाइना, इसे बोलते हैं चाइना। बहुत ही नाइस व्यू यार, बहुत प्यार। Amazing, really. ये एक जी रिपोर्ट। It takes near about 18 or 19 hours to reach to the Abu Dhabi. From China to Abu Dhabi? Yeah. And we are planning for the future. और ये इनकी अजी ट्रेन, जो ये लोग ये बता रहे हैं कि ये 18 आवर्स में चाइना से अबू धाबी पहुँचेगी। आपको दिखाते हैं जी इसका रिव्यू। इसके बाद हम आ गए एक बहुत बड़े हॉल में, जिधर खड़ी है एक कार। तो ये कार जो है फुल ऑटोमेटिक है और इसमें दो पैसेंजर बैठ सकते हैं। फुल ऑटोमेटिक कार, ड्राइवर की ज़रूरत नहीं है इसमें, ड्राइवर नहीं चाहिए। और ये जी कार का इनसाइड व्यू। और इसी के साथ अपने भाई आमिर अब्बास को दें इजाज़त, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। और प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक माय वीडियो एंड सपोर्ट मी।